दोस्तों नमस्कार, मैं मोहन मिश्रा, बिजनेस कोच एवं मोटिवेशनल स्पीकर। मोहन मिश्रा यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आज तक आप लोग देखते आए हैं हमारे मिक्सचर मशीन के बारे में, आज आपको एक अलग ही जानकारी देने वाला हूं कि मिक्सचर मशीन तो हर कोई यूज करता है, उसमें सावधानियां क्या क्या होनी चाहिए, किन किन कारणों से मिक्सचर मशीन में शिकायतें आती हैं, कमी आती है और बार बार हमको मिस्त्री के पीछे दौड़ना पड़ता है। आज हमारे सामने हमारे सम्मानित ग्राहक हैं कांता राम साहू जी। साहू जी, आप बताएंगे आप कहाँ से आए हैं? जी, मैं डोंगरीगढ़ से आया हूँ जी। और मेरा भैया ले गया था मिक्सचर मशीन, जी। तो 2 साल से चल रहा है, तो अच्छा चल रहा है, तो अपन लोग लेने के लिए आए हैं। अच्छा, मैं साहू जी ये जानना चाहता हूँ, आप 2 साल से हमारी मशीन चला रहे हैं, आपके भाई के पास 2 साल से मशीन है। हमारे YouTube चैनल जो पूरे देश में या विदेशों में लोग हमारे देख रहे हैं, उनको बारे में क्या बात बोलना चाहेंगे आप? इतना दिन से चला रहे हैं, अच्छा चल रहा है, कोई शिकायत नहीं है। आप हमारी मशीन से संतुष्ट हैं जी और लोगों को सलाह देंगे मशीन लेने के लिए? जी लोग देख रहे हैं आपको, जी। आपकी फोटो भी आ रही है, हाँ। आपका गांव का नाम भी आया हुआ है। ठीक है, तो साहू जी धन्यवाद, आप मशीन लिए। और आपको जो इसकी मशीन की सावधानियां हैं उसके बारे में बताऊंगा, और आप सभी YouTube देखने वालों से भी मैं निवेदन करूंगा कि आप लोग जब भी मशीन चालू करें तो क्या क्या सावधानी रखनी है उसके बारे में आप लोग जानें। तो आइए हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले इंजन से। मशीन चालू करने के पहले सबसे पहले आपको ऑयल गेज चेक करना है। ये देखेंगे 3 यहाँ पे 2 पॉइंट होता है, मिनिमम और मैक्सिमम। इससे कम नहीं होना चाहिए, इससे ऊपर नहीं होना चाहिए। ऑयल जो है मैक्सिमम लेवल पे होना चाहिए। ऑयल जो चलता है उसमें लुब्रिकेशन देखा जाता है। ऑयल काला नहीं होना चाहिए और इसमें ज़्यादा चिपको ना हो, मतलब चिपकना नहीं चाहिए। ज़्यादा खराब हो जाएगा, ऑयल चिपकने लगता है, वो उसको फिर तुरंत ऑयल को बदला जाता है। दोस्तों साथ ही हर कोई जब मशीन चालू करते हैं तो यहाँ पर टंकी हमेशा हल्की रहती है और लोग रस्सी बांध देते हैं या तार बांध देते हैं। ये काम बिल्कुल भी नहीं करना है। जब भी मशीन चालू करने के पहले सारे नट बोल्ट को आपको चेक करना है, और तार यदि बांधते हैं तो धीरे धीरे हल हल के वो टंकी कट जाती है। इससे आपकी मशीन को नुकसान होता है। यहाँ पर जो नट में यहाँ पर हमेशा पतला प्लेट लगाते हैं, ऑयल गिरता रहता है। ये ऑयल यहाँ से गिरना नहीं चाहिए। यदि ऑयल गिरेगा तो मशीन में ऑयल कम होगा और आपकी मशीन की लाइफ खराब होगी। दोस्तों साथ में आइए आप इधर। इसके साथ ही जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, हमारी मशीन पे यहाँ पर जो एयर क्लीनर लगता है, इसमें ऑयल रहता है। जब मशीन चलेगी तो धूल मिट्टी में चलेगी, तो यहाँ पर धूल जम जाता है, तो इसे साफ करिए। हर हफ्ते में इसे साफ करना है। और जो ऑयल डालना है, हर 100 घंटे में आपको ऑयल चेंज करना है। और साथ ही इंजन का नट बोल्ट आपको पूरा हमेशा सही रखना है। यदि इंजन का नट बोल्ट ढीला होगा, अलाइनमेंट डिस्टर्ब होगा, आपका बेल्ट टूटेगा बार बार और आप अपने काम से छोड़ के इसके पीछे पीछे घूमेंगे। तो दोस्तों इसके ऑयल गेज में आपको हमेशा ध्यान रखना है। टंकी में डीजल कम नहीं होना चाहिए। एयर लेगा तो बाद में नोजल पंप खराब होता है और आपको जो समय लगेगा वो इम्पोर्टेंट है। दोस्तों मशीन खराब होगी, बन जाएगा, लेकिन आपको जो काम रुका है, आपके मिस्त्री रुके हैं, आपका जो मानसिक टेंशन है, आप जो परेशान होते हैं, आप बार बार टेंशन सोचते रहते हैं, जिसके यहाँ काम कर रहे हैं आपको टार्चर करता है, मशीन बिगड़ गई। तो मशीन ना बिगड़े इससे पहले आपको मशीन के ऊपर पूरा ध्यान देना है, मशीन खराब ना हो। और जो ये जार होता है, इस जार में ये ग्रीस लगा हुआ है। हमेशा इस जार को ग्रीस और हो सके तो काला मोबिल मिक्स करके रखें। इसमें ग्रीस लगा रहेगा, इसकी लाइफ ज्यादा रहेगी। 12-11 में भी ग्रीस होना चाहिए। और सबसे मेन चीज जो ध्यान देने वाली बात है, हंडी में छेद नहीं होना चाहिए। यदि हंडी में छेद होगा तो पानी गिरेगा। तो यदि हंडी में छेद होता है तो एक वाशर लीजिए, आप नट बोल्ट लीजिए और आगे पीछे करके टाइट कर दीजिए, तो छेद बंद हो जाएगा। 2 बार 4 बार आप छेद कर सकते हैं। और यदि समय मिलता है तो बिल्डिंग दुकान में जाइए और उसे बिल्डिंग करा लीजिए। यदि बार बार यहाँ से पानी गिरेगा, गियर खराब होगा, बेरिंग खराब होगा,
और भरा जाता है, जार खराब होगा। दोस्तों इससे आपका रोड बना रहे हैं, घर बना रहे हैं, आप कुछ भी काम कर रहे हैं वो आपका नुकसान होगा। और एक जो बहुत बड़ी गलतियां करते हैं लोग मशीन ले जाते समय, उन गलतियों पे आपको हमेशा गलती नहीं करना है। लोग क्या करते हैं, मशीन को सुविधा के लिए नीचे कर देते हैं। इधर आइए, इधर सर देखेंगे, ये जो दो नट होता है इसको नीचे कर देते हैं। इससे सपोज दैट ये नट में पूरा ताकत पड़ता है, हंडी में ताकत पड़ता है नट में। ये नट थोड़ा सा ढीला हुआ है, स्लिप हुआ तो हंडी पूरा नीचे आ जाएगा। थोड़ा सा भी जब भी आप मशीन को बाहर रोड में लेके चलते हैं, इसे आप ऊपर लेके जाइए, ये देखिए ऊपर रहेगा तो ये आपका जो क्रैंक में लोड है वो हंडी में नट में लोड नहीं आएगा, नट स्लिप नहीं होगा। यदि हम नीचे करेंगे तो नट स्लिप हो जाएगा, हंडी गिरने का डर रहेगा, उसकी लाइफ कम होगी। और यह थाल जार में भी हमेशा ग्रीस लगाते रहें, ग्रीस लगा रहना चाहिए। इसमें एक चीज और ध्यान देने वाली बात है कि जब भी आपकी मशीन का काम खत्म होता है तो आप हंडी के अंदर जो मसाला जमा रहता है उसको हमेशा साफ रखें। हंडी में मसाला साफ रखेंगे तो इसमें सीमेंट गिट्टी पूरा बाहर निकाल दें और काम खत्म होने के बाद 3 बाल्टी 4 बाल्टी पानी डाल के इसको साफ करके नीचे पानी गिरा दें। इससे आपकी हंडी की लाइफ ज्यादा मिलेगी। और हर 6 महीने में इसे हंडी के अंदर प्राइमर मारते रहें। जितना प्राइमर साफ करके प्राइमर मारेंगे इसकी लाइफ ज्यादा मिलेगी। और जो टायर है, टायर में हवा कम नहीं होना चाहिए, टायर सही नट बोल्ट टाइट रहना चाहिए। और ये जो हिच का नट है, हिच का नट हमेशा डबल नट करके चेक नट करके रखिए आप। दोस्तों अक्सर होता क्या है कि हिच का नट टूट के गिर जाता है। हम किसी गाड़ी में लेके जा रहे हैं और नट गिर गया तो कहीं किसी के ऊपर चला जाता है, गाड़ी मशीन पलटने का डर रहता है। आज मैं यूं कहूं कि जितने भी आप लोग जो मशीन के यूजर हैं, यूज करने वाले हैं, अपने आप से सवाल करिएगा, देखिएगा कि हर कोई हर मशीन में यहाँ बोरा बांध के रखता है। एक बोरी सीमेंट की जो बोरी होती है उसे यहाँ बांध देता है। वो लेबर लोग अपनी सुविधा के लिए बांधते हैं कि हमारे तरफ धुआं न आए। सबसे जो दुश्मन है इस मशीन का वो बोरी है। अब आप सोचेंगे बोरी दुश्मन कैसा, आपको मैं बताना चाहूंगा। यहाँ पर जो हवा निकलता है, धुआं निकलता है, एयर बोरा यदि बंधेगा तो पूरा वो गर्म हवा इंजन में जाएगा। इंजन में जाएगा, इसकी जो पैकिंग, इंजन गर्म होगा क्योंकि ऑलरेडी एयर कूलर इंजन होता है। इंजन गर्म होगा, पैकिंग फट जाएगा और ऑयल गिरने लगेगा। ऑयल गिरेगा, धीरे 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 मशीन की क्षमता कम हो जाएगी। तो दोस्तों जो लोग मशीन में बोरी बांध के रखते हैं उन सभी लोगों से, और वो जो लोग इसको यूज करते हैं और वो वर्कर जो सीमेंट गिट्टी का इसमें काम करते हैं, उनसे भी आग्रह करना चाहूंगा कि कृपया आप लोग मशीन की लाइफ के लिए, अपनी मालिक के बचत के लिए और इसमें बोरा ना बांधें। इससे मशीन ज़्यादा लाइफ देगी और ज़्यादा दिन तक चलेगा। दोस्तों यदि वीडियो आपको अच्छा लगे, अपने जो साथी हैं, जो इष्ट मित्र हैं, दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं, जिनके पास भी मशीनें हैं या जो मशीन लेने के लिए सोच रहे हैं और जो लोग मशीन चला रहे हैं, उन सबको इस वीडियो को शेयर करें, उन्हें बताएं, उनके सावधानियों के बारे में बताएं। इससे आपकी मशीन की लाइफ ज़्यादा मिलेगी। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।